बिसमीम् अल्लामक क्या हाल है सबका उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे तो आज जो मैं अपनी बहनों के लिए रेसिपी लेकर आई वो है रसबरी जो हम बहुत ईजी सूजी के साथ तैयार करेंगे तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं चलें रसबरी तैयार करने के लिए सबसे पहले हम शीरा तैयार करेंगे सॉस पैन मैंने रख दिया फ्लेम मैंने ऑन कर लिया सबसे पहले मैं इसमें पानी ऐड करूँगी बिसमीम दो कप लिया कितनी इसमें चीनी जाएगी अब दो काफी मैं इसमें चीनी ऐड चला जी अब हम इसमें इलायची पाउडर का ऐड करेंगे चल जी शीरा हमारा तैयार हो गया है इसे मैं साइड पे कर देती हूँ उतार के अब हम अपने रस बरी तैयार करने के लिए मैंने जो सूजी का यूज़ करूँगी क्योंकि आज हम जो रस बरी तैयार करें वो सूजी के साथ मैं तैयार करूँगी तो वो तैयार कर लेते हैं इसे मैं उतार देती हूँ फ्लेम के ऊपर से आँच करते हैं धीमी चलें जी कढ़ाई मैंने रख लिया है सबसे पहले मैं इसमें बटर ऐड करूँगी वन टेबल स्पून मैंने बटर का लिया है बिस्मिल्लाह रहमान हेलो चलें बटर हमारा मेल्ट हो गया है अब मैं इसमें दूध ऐड करूँगी जो मैंने एक प्याली दूध के लिए है ये देखे एक प्याली यह दूध की यह बिसम्ला रहमान दूध हमारा थोड़ा अच्छे से गर्म हो जाए फिर मैं इसमें सूजी ऐड करूँगी

चलें इस टाइम पे आके मैंने एक बटा दो कप है चीनी के ऐड कर दूंगी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अगर इस टाइम पे आके आपको लगे कि दूध थोड़ा कम लग रहा है मुझे इसमें ना दूध थोड़ा कम लग रहा था मैंने थ्री से फोर टेबल स्पून मैंने इसमें दूध का और ऐड किए थे हमने अपने सूजी के बैटर को बिल्कुल सख्त कर लेना है ये अभी देखे थोड़ा नरम है इसीलिए मैं इसे और पकाऊंगी चलें जी ये देखें हमारे बैटर का सारा दूध खुशक हो गया है इसे मैं आप ट्रे में निकाल लेते हैं ट्रे में निकाल लेते हैं थोड़ी ये ठंडी हो जाए फिर हम अपने रस भी तैयार करेंगे चलें जी हमारा बैटर अच्छे से ठंडा हो गया अब मैं इसे अच्छे से मसल लूँगी जैसे हम आटा वगैरह भूनते इसी तरह चलें अच्छे से मसलियाँ छोटे चोट छोटे से हम रस तैयार कर लेते हैं कि गोल गोल से हम प्यारे से बना लेंगे इनको जैसे गुलाब जामुन और रसगुल्ले वगैरह तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरह चलें जी सारी रस भरी मैंने तैयार कर ली है जो मेरे चैनल को पहली दफ़ा देख रहे हैं जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली रेसिपी का आपको नोटिफिकेशन जल्दी से मिल सके ये हमारे तैयार होगी इन्हें अब शीरे में ऐड करते हैं चलें जी शीरा हमारा गर्म हो गया है अब मैं एक एक करके इसमें डालती हूँ बसमल रहा चलें जी इसे चार से पाँच मिनट हम इसी तरह शीरे में पकने देंगे ताकि ये अच्छे से ज़रा फूल जाए चलो ये देखिए बबल्स आने लग गए हैं शीरा हमारा पकने लग गया है अच्छे से इसी तरह हम इसे घुमाते रहेंगे चम्मच वगैरह नहीं हम यूज़ करेंगे चम्मच वगैरह यूज़ किया तो ये टूट जाएंगे इसलिए हमने चम्मच नहीं यूज़ करना देखिए कितना अच्छे से शीरा पक रहा है हमारी रस भरी भी देखिए कितने अच्छे से फूल गई है एक से दो मिनट में इसे इसी तरह और पकने देंगे ताकि हमारे पाँच मिनट कंप्लीट हो जाए चलें जी पाँच मिनट हमारे कंप्लीट हो गए हैं इन्हें पकते हुए अब मैं इसे ढांक के आधे घंटे के लिए रख दूँगी फिर आपको फाइनल लुक इसकी दिखाती हूँ आधे घंटा पूरा हमने इसको ढांक के रखना है इसी तरह शीरे के अंदर फ्लेम मैंने कर दिया है ऑफ़ ये देखें जी पकना रुक गया इसका मतलब फ्लेम ऑफ हो गया इसे पाँच मिनट के लिए मैं इसी तरह ढाँक के रखूँगी ताकि ये शीरा अच्छे से जजब हो जाए इनके अंदर चलिए हमारे रास भरी को शीरे में रखे हुए पाँच मिनट हो गए इसे हम एक बाउल में अब निकाल लेते हैं थोड़ा थोड़ा सा शीरा भी डालते जाएंगे करने पहनते हैं हजे तक लेके आना अम्मी जी ये है हमारी रस भरी की फाइनल लुक ये देखिएगा आपको मैं अभी एक उठा के तोड़ के दिखाती हूँ कितनी नरम सी देखें बिल्कुल सॉफ्ट सी हमारी रस भरी तैयार हुई है आपने ट्राई करके मुझे अपना फीडबैक लाजमी देना है कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी दो में याद रखेगा मेरी एक न्यू रेसिपी के साथ अब तक अल्लाह हाफिज़